हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। और जैसा कि आप जान रहे हैं कि अभी वायरल का बहुत सीज़न फैला हुआ है, तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी रेसिपी, काढ़े की रेसिपी है ये, जो आपका वायरल फीवर ख़त्म करने में बहुत मदद करेगा। और बिलीव करिए, मेरा ये खुद का ट्राइड और टेस्टेड तरीका है। मुझे जब सर्दी खांसी होता है तो वो जो कफ जम जाता है ना, तो वो मतलब हम रात भर परेशान रहते हैं। एक रात तो निश्चित ही रहते हैं कि मतलब इतना भयंकर हो जाता है, मेरा सर्दी खांसी बढ़ जाता है कि हमको बहुत मुश्किल होता है उसको सांस लेने में। तो ये अगर आप करते हैं, इस तरीके से काढ़े बनाते हैं जब आप सर्दी खांसी में रहते हैं, उसी दौरान आप डेली एक बार या 2 बार पीजिएगा, तो आपको सांस लेने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और सर्दी खांसी भी ठीक होगा। और मेरा विश्वास मानिए, आपको सर्दी खांसी जल्दी से भी नहीं होगा। तो मेरे को असल में स्नोफिलिया का प्रॉब्लम है। जब हमको सर्दी होता है तो मेरा पूरा सांस नली में जम जाता है सर्दी, और हमको सांस लेने में बहुत दिक्कत होता है। तो ये काढ़ा मैं बना के पीती हूँ। मतलब जब हमको सर्दी शुरू होता है तभी ही मैं पी लेती हूँ, डेली पीती हूँ और बहुत अच्छा असर करता है। तो आज मैं आपके साथ उसी काढ़े की रेसिपी शेयर करूँगी जो मैं यूज़ करती हूँ अपनी सर्दी में। और ये काढ़ा बनाने के लिए आपको चाहिए अदरक, तुलसी, लौंग और काली मिर्च। उससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। ये सारी चीज़ें आपके घर में अवेलेबल है। हाँ, अगर तुलसी पत्ता अवेलेबल नहीं है तो आप आसपास के एरिया से ले सकते हैं, क्योंकि बहुत जगह तुलसी, जैसे जो लोग रेंट पे रहते हैं वो लोग तो नहीं रखते हैं। तो बाकी सारी चीज़ों को भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर तुलसी पत्ता अगर रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है। तो आप ये रेसिपी देख लीजिए, और आपको अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कैसा लगा ज़रूर कमेंट करिएगा। और बिलीव मी गाइस, ये आपको बहुत अच्छा असर करेगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ कुछ काली मिर्च, और ये है लौंग, 2 लौंग है, और ये है काली मिर्च, और यहाँ पे तुलसी पत्ता है, ये मैंने मचोड़ दिया धोते समय। और यहाँ पे है अदरक, और अदरक को हमको छील लेना है अच्छे तरीके से, ताकि उसका मिट्टी सारा निकल जाए। मिट्टी रह जाएगा तो और इन्फेक्शन बढ़ सकता है, इसीलिए मिट्टी हमको अच्छी तरीके से इसको छील करके धो के अदरक को यूज़ करना है। ये काढ़ा आप नॉर्मल डेज में भी पी सकते हैं अगर आपको अच्छा लगेगा तो, लेकिन ज़्यादा सर्दी में भी बहुत अच्छा इसका इफ़ेक्ट रहता है। अब यहाँ पे मैं अदरक को कट कर रही हूँ ताकि इसे कूटने में आसानी हो। खड़ा अदरक कूटने में थोड़ा दिक्कत होता है, तो मैं इसको कट करके कूटूंगी। मैं इसको इसी में कूट लेती हूँ। सारी चीज़ों को हमें अच्छे तरीके से कूटना है ताकि उसका रस अच्छे तरीके से निकल के आ जाए। यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से कूट लिया। अब इसको एक अलग बर्तन में ट्रांसफ़र करूँगी, जिसमें मुझे इसको बॉईल करना है। मैं इस कटोरी में तो नहीं बॉईल करूँगी, तो मैं इसमें इसको बॉईल करूँगी, इसीलिए ट्रांसफ़र कर दिया। अब मैं इसको गैस पे चढ़ा दूँगी और इसको अच्छी तरीके से बॉईल होने दूँगी तब तक कि जब तक ये लाल नहीं हो जाए थोड़ा सा। और जितना ज़्यादा आप बॉईल करिएगा उतना ज़्यादा इसका अच्छा असर आएगा। तो ज़्यादा भी नहीं बॉईल करना है, बस इसका देखिए लाल हो चुका है, थोड़ा थोड़ा कलर चेंज हो चुका है। इसको बॉईल करने के बाद अच्छी तरीके से ठंडा होने देना है। मैंने इसको ठंडा कर लिया है। और अगर इसको आप थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना पानी में पीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा असर करेगा।
तो यहाँ पे मैंने पूरी तरीके से ठंडा नहीं किया है और इसको छन्नी से छान के मैं इसको दिन में 2 बार लेती हूँ इस काढ़े को, और ये हमको बहुत अच्छा असर करता है। उम्मीद है आपको भी अच्छा से असर करेगा। और अगर आप उस रेसिपी उस वेस्ट को भी आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं, बस उसमें कुछ थोड़ा फ्रेश चीज़ भी मिला दीजिएगा और इसे आप पी लीजिए अब आप।